आज मैं आपको बताऊंगा कि हम खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा कैसे पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जानने से पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो पहले एक गिलास लें और थोड़ी आइस क्यूब लें। उस आइस क्यूब को गिलास में डालें। फिर उसके बाद कोल्ड ड्रिंक लें, थम्स अप। उस कोल्ड ड्रिंक को गिलास में डालें। और उसको कोल्ड ड्रिंक को पी लें।哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的妈！